वालेकुम स्टूडेंट्स बच्चा यूनिवर्सिटी में शाम हमदीद उम्मीद है कि आप ठीक ठाक होंगे आप जैसा कि आप जानते हैं कि फ़ाइनल टर्म एग्जाम्स करीब आ चुके हैं आज सात छः तारीख है तो सात और आठ और ये इलेक्शन में बसरु खित में गुजर जाएंगे और उसके बाद फिर आपके एग्ज़ाम आ जाएंगे तो सभी स्टूडेंट को एक चीज़ की ज़रूरत है कि एक तो सिलेबस और पेपर पैटर्न के बारे में मालूम रिक्वायर्ड हैं और फिर अच्छे नंबरों के लिए ये सवाल लाजमी आता है कि अच्छे नंबरों के लिए तैयारी कहाँ से करें इस वीडियो में हम इसके ऊपर बात कर लेते हैं और उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को क्लिक नहीं किया हुआ सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो उसको सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी हम वीडियो बनाएँ वो आपके ये ही बनती हैं और आपके आप तक लाजमी पहुँचाएँ सिलेबस के हवाले से अगर हम बात करें कि कितना होगा क्या पैटर्न होगा उसके लिए तो ज़ाहिर है आपको पता है कि सबसे पहले मैं आपको लेके जाता हूँ तो एल एम एस में एल एम एस ओपन कर लेते हैं और फिर हम बात करते हैं आज के अपने जो टॉपिक है कि एक तो सिलेबस क्या होगा और फिर उसके बाद आप पेपर पैटर्न क्या है यानी उसमें कितने क्वेश्चन होंगे और किस तरह के होंगे टाइम कितना होगा और इसके अलावा पेपर्स की तैयारी के लिए आपने कौन सा मटेरियल इस्तेमाल करना है यानी आप Android से करेंगे वीडियोस देखेंगे शॉर्ट नोट्स देखेंगे क्या करेंगे ये सारी बातें हम इसी में हम डिस्कस करने जा रहे हैं और उससे पहले जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल इलेक्शंस का सिलसिला चल रहा है तो एज ए पाकिस्तानी आपको पता है कि इलेक्शन के ऊपर गवर्नमेंट का बहुत सारा पैसा खर्च होता है और ये इसीलिए ही करवाया जाता है ताकि आपकी राय जान सकें और एक अच्छा सिस्टम पाकिस्तान में बन सके तो आप लोगों ने जिनका भी वोट बना हुआ है वो वोट लाजमी डालें जिसको भी डालना है डालें ये आपकी मर्ज़ी है लेकिन आप इस जो दिन का फायदा एक अरेंजमेंट्स किया जाता है ना, जिसके ऊपर अरबों रुपये लगाए जाते हैं आप लोगों की राय जानने के लिए आम पब्लिक की ये जानने के लिए कि वो क्या चाहते हैं तो अपनी मर्ज़ी को आप लाजमी ईमानदारी के साथ आपने बताना है और वोट डालना है अब जिसको डालना है ये आपके ऊपर है तो लेकिन नहीं, ऐसा नहीं करना कि आप पुलिसियों के ऊपर गवर्नमेंट की बात भी करें तनकीद भी करें लेकिन जब आपसे पूछा जाए कि आप किस को वोट देना चाहते हैं तो फिर आप उस दिन घर में बैठे रहें और सोते रहें और वोट डालने ना आ जाएँ तो ये एक कौमी फरीजा है एक अमानत है इस अमानत को ईमानदारी के साथ लाजमी आपने पहुँचाना है और उसके बाद हम बात कर लेते हैं आज की अपनी एग्ज़ाम्स की तैयारी के हवाले से सबसे पहले जो अगर हम बात करें कि सिलेबस क्या है तो सिलेबस में आपको हमेशा कहता हूँ कि वर्चुअल यूनिवर्सिटी में पढ़ते हुए आपने सबसे पहले अपने जो एल एम एस है उसमें मौजूद अनाउंसमेंट्स को चेक करना होता है और हमारी जो सारी वीडियोज़ होती हैं वो इन इस से ट्रू इन्फॉर्मेशन की बेस के ऊपर होती हैं चूँकि हम खुद एक कैंपस से हैं और हमारा मकसद यही होता है कि पूरी कोशिश होती है मकसद के साथ साथ के जो भी इंफॉर्मेशन है आपको ट्रू सेंस में पहुंचाई जाए और आपने देखा होगा कि मैं जो भी वीडियोस बनाता हूं मैं हमेशा मेरे सामने के एल ओपन होता है और उसी के अंदर से आपको बताई जाती हैं ना कि कोई सुनी सुनाई बातें हों तो सिलेबस के हवाले से सबसे पहले हम एक एल हमारे ओपन हैं और यहाँ पर देखें तो इस अनाउंसमेंट्स के अंदर दोनों चीज़ें हमारी हल कर दी गई हैं यूनिवर्सिटी ने सिलेबस भी है और पेपर पैटर्न भी है अब इससे किता नज़र के ये सब्जेक्ट कौन सा है आपने अपने एल के अंदर से अपनी हर सब्जेक्ट की अनाउंसमेंट्स को रीड करना है और ये बड़ी इंपॉर्टेंट होती है कि वर्चुअल यूनिवर्सिटी की तरफ से जो भी कोई पॉलिसी अपडेट की जा रही होती है तो वो आपको मिल जाए एंड सेमेस्टर एग्ज़ाम विल बी इंक्लूड एंड सेमेस्टर का मतलब है कि फाइनल सेमेस्टर इंक्लूड्स लेक्चर्स 90 टू 45 यानी 19 से लेकर 45 इसमें और साथ में टॉपिक नंबर भी मेन्शन है कि एक लेकर से एक से लेकर दो तक इसमें शामिल होंगे अब उसमें टोटल जो हैं वो 50 क्वेश्चन होंगे आउट ऑफ टोटल 50 हैं और इसमें से 40 वो कहते हैं कि आपने सॉल्व करनी है कम से कम भी आपने 40 सवाल हल करने हैं द टोटल ड्यूरेशन ऑफ़ द पेपर विल बी 90 मिनट्स 90 मिनट का पेपर होगा एंड टोटल मार्क्स 60 और ये टोटल नंबर कितने होंगे 60 नंबर हमें देखें अनाउंसमेंट्स के अंदर हमें सारी मालूम मिल रही हैं अब आ जाएँ एम सी क्यूज़ के हवाले से देर विल बी फोर्टी एम सी क्यूज़ आउट ऑफ विच बेस्ट थर्टी थ्री एम सी क्यूज़ विल बी कंसिडर फॉर ग्रेडिंग अब ये जो किया हुआ है ना यूनिवर्सिटी ने कि जो बेस्ट का वर्ड सा या यहाँ पर लगा दिया है इसका मतलब होता है कि चालीस में से अगर आप चालीस भी कर लेते हैं तो फिर जिनके नंबर ठीक होंगे वो तैतीस कंसिडर कर लिए जाएंगे और उसमें सीकुंस का भी मसला नहीं होता कि पहला ठीक था दूसरा गलत था तो दूसरा भी काउंट करेंगे ऐसा नहीं तो इसका मतलब होता है इसका इतना बड़ा फ़ायदा है कि अगर चालीस आप कर लेते हैं टोटल और उसमें से सात आपके गलत भी हो जाते हैं तो फिर भी नंबर आपके तेतीस पूरे आ जाएंगे लेकिन अगर आप करते ही तेतीस हैं उसमें भी चार पाँच गलत हो जाते हैं तो फिर नंबर यहाँ से कट जाते हैं तो इसलिए नंबरों को बचाने के लिए सारे एम सॉल्व कर दें उसके बाद सब्जेक्टिव में हैं विल बी सिक्स क्वेश्चन ऑफ थ्री मार्क्स तीन नंबरों वाले छः क्वेश्चन होंगे जिनमें से चार करने हैं लेकिन उसके साथ भी बेस्ट का वर्ड शामिल है इसका मतलब है कि अगर आप छः के छः कर देंगे तो फिर जिन चार जवाब्स में आंसर्स में आपके नंबर ज़्यादा होंगे वही काउंट कर लिए जाएंगे देर विल बी फोर क्वेश्चन फाइव मार्क्स अब तीन नंबरों के अलावा पाँच नंबर का भी है क्वेश्चन और पाँच नंबर वाले भी चार होंगे जिसमें से तीन करने हैं तो इसमें भी वही एक ऑफर है कि बेस्ट थ्री विल बी कंसिडर फॉर ग्रेडिंग तो उस आप चार कर लेते हैं और चार में से तीन में ऐसे काउंट होंगे नंबर जो जिनमें ज़्यादा नंबर हैं तो कम वाले को छोड़ दिया जाएगा इसलिए यह अब आपके पास होता है कि आप अच्छे नंबर बनाने के लिए अच्छी सी जी बनाने के लिए एफर्ट करें और सारे के सारे जितने भी आपके पेपर के ऊपर क्वेश्चन हैं वो सारे के सारे कर दें अब थोड़ी सी मज़ीद तफ़ील उन्होंने यहाँ पर बता दी है और जो ऊपर हमें बताई गई थी वो इसी तरह ही है। अब आ जाएं। इसमें हमें एक तो पेपर का टाइम मिल गया टोटल नंबर मिल गए और सिलेबस मिल गया और साथ में पेपर पैटर्न भी मिल गया आ, सब्जेक्ट को चेक कर लेते हैं अनाउंसमेंट में हमने जाना होता है और यहाँ पे भी देखेंगे उसी पेज के ऊपर जो लास्ट अनाउंसमेंट है उसके ऊपर डिटेल पूरी अवेलेबल है फाइनल टर्म सिलेबस एंड एग्जाम पैटर्न इसमें शामिल होंगे लेक्चर्स नंबर फोर तीन से लेकर ट्वेंटी सिक्स और टॉपिक भी शायद यहाँ पर मैंशन किए गए हैं और यहाँ पे उन्होंने लिखा है कि सब्जेक्टिव होंगे यानी इसमें मार्क्स ऑफ सब्जेक्टिव क्वेश्चन थर्टी इस तरह ये आपके सामने एक पैटर्न यहाँ पर शामिल कर दिया गया है अब आ जाएँ थोड़ा सा मजीद आगे चलते हैं क्या इसमें एम भी होंगे तो देख लेते हैं ये मिड टर्म है यानी कि दोबारा से अनाउंसमेंट शामिल हो आ गई है और हमने देखनी है फाइनल टर्म वाली तो फाइनल टर्म में यहाँ पे उन्होंने सिर्फ जो लॉन्ग क्वेश्चन हैं या शॉर्ट क्वेश्चन हैं उसी के बारे में इस पेपर की बताई गई हैं इसमें एम वगैरह नहीं हैं तो चलते हैं हम अगले सब्जेक्ट की तरफ इस तरह आपने हर सब्जेक्ट को अच्छे तरीके से चेक कर लेना है और उसकी एक एक अनाउंसमेंट्स को पढ़ लेना है जो आखिरी दो तीन अनाउंसमेंट्स हैं ये जो जनवरी और दिसंबर के लास्ट में आई हैं फेब स्टार्ट हो गया तो जो फेब के शुरू में यानी दो तीन चार तक जो आई हैं और उससे जनवरी के लास्ट वीक में जो आई हैं चंदे एक असाइनमेंट अनाउंसमेंट्स उसमें से देखना है आपने द ड्यूरेशन ऑफ फाइनल टर्म एग्जाम वेल बी नाइन्टी मिनट्स यहाँ पे डेढ़ घंटा बता दिया कि टाइम होगा दो हिस्से होंगे इस पेपर के सब्जेक्ट में दस क्वेश्चन सिक्स क्वेश्चन थ्री क्वेश्चन और उसके बाद एम होंगे तो इस तरह ये आपका पेपर ऑफ पैटर्न होगा मज़ीद हम इसमें तफसील में नहीं पढ़ते क्योंकि इस तरह से फिर लंबा हो जाता है वीडियो लंबी हो जाती है और मुश्किल हो जाती है फिर देखने के लिए भी तो अगला एक हम सब्जेक्ट चेक कर लेते हैं और फिर उसके बाद हम तैयारी के हवाले से बात करेंगे तो तैयारी के हवाले से जहाँ तक जाए ना तो फिर मुख्तलफ़ चीज़ें मार्केट में मुख्तल ग्रूप्स में चल रही होती हैं अच्छा इस पेपर को हम देख लेते हैं इंग्लिश फाइव डबल वन ए पाँच सौ ग्यारह साइकोलिंग और अनौंसमेंट्स फार पेपर पैटर्न देअूडेंट्स द ड्यूरेशन ऑफ़ द फाइनल पेपर 90 मिनट्स यानी डेढ़ घंटा टाइम है इसका दो हिस्से हैं इसके पेपर्स के सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव यानी दस क्वेश्चन होंगे सब्जेक्टिव में छः क्वेश्चन तीन नंबर्स के और उसमें से चार क्वेश्चन करने होंगे और फिर फोर क्वेश्चन होंगे फाइव नंबर्स के जिसमें से तीन करने होंगे और इसके बाद एम भी होगा वो नेक्स्ट अनाउंसमेंट्स में आपको मिल सकता है तो इस तरह ये जो है ना आप पेपर पैटर्न अपने चेक कर सकते हैं और साथ में सिलेबस भी चेक कर सकते हैं अब आ जाएँ आखिरी चीज़ के तैयारी अच्छे नंबरों के लिए तैयारी मैं बार बार आपको कहता हूँ कि आपने अगर तैयारी करनी है तो सबसे पहले अपने हैंड रोट्स की तरफ जाना है आपने कभी भी जो पुरानी फाइलें हैं या शार्ट नोट्स हैं उसकी तरफ नहीं जाना वो बाद की बातें हैं सबसे पहले अपने एक तो ये है कि अगर आप ये वीडियोस लेसन देखते हैं तो हम एक चैप ओपन कर लेते हैं अगर आप वीडियो लेसन देखते हैं तो आपके जो कंसेप्ट हैं वो सबसे स्ट्रॉन्ग हो सकते हैं यानी आपकी तैयारी इतनी अच्छी हो सकती है क्योंकि आपने जो चीज़ें सुनी होंगी अपने कानों से तो फिर आप उनको एक्सप्लेन भी कर सकते हैं अगर आप इनको सुनते नहीं हैं और इसके बाद आप जस्ट शार्ट नोट्स के ऊपर ग्रुप्स में अवेलेबल हो जाते हैं इंटरनेट से भी डाउनलोड हो सकते हैं उसके ऊपर ही आप फोकस रखते हैं और हैंड आउट्स को भी नहीं पढ़ते तो फिर आपके पास चॉइस कम हो जाती है पेपर को सॉल्व करने की और आपके पास उतना मटेरियल भी आपके माइंड में नहीं होता कि आप पेपर को अच्छे तरीके से सॉल्व कर सकें इसलिए अगर आप चाहते हैं कि एम और जो सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दोनों चीज़ें हैं वो आपकी अच्छे तरीके से हल हो जाएँ तो सबसे पहले आपने जो प्रेफरेंस देनी है वो आपके हैंड आउट्स हैंड आउट्स हर एलएमएस में हर सब्जेक्ट की जो डाउनलोड सेक्शन है उसमें अवेलेबल होते हैं वहाँ से आप उसको आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं और उससे तैयारी कर सकते हैं और दूसरी बात यह है कि सिलेबस आपको पहले से बताया गया होता है तो फिर एक तो यह है कि सारी चीज़ें क्लियर होती हैं कि पेपर में कहाँ से कहाँ तक आना है अब सिर्फ इतना है कि डाउनलोड करें और पढ़ना शुरू कर दें मैंने इस हवाले से कोई एक हफ्ता पहले वीडियो बनाई थी तब अगर आप तब से और अब से अब तक आपने बहुत सारी उम्मीद है कि स्टूडेंट्स ने उसी के ऊपर अमल किया होगा तैयारी स्टार्ट कर दी होगी क्योंकि आज छः तारीख़ है और बारह को पेपर है यानी आपके पास छः दिन है छः दिन बहुत टाइम होता है अगर आप छः दिनों को घंटों में मल्टीप्लाई तो घंटे बहुत सारे बन जाते हैं और फिर आपको पता है कि एक एक मिनट भी कीमती होता है तो आप इससे फ़ायदा उठा सकते हैं अच्छे नंबर आपने हासिल जो करने हैं मैं बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स को जानता हूँ जिनकी सी जी पी हाइस्ट है यानी इतनी सी जी पी हाई है कि थ्री पॉइंट नाइन नाइन ज़ीरो से लेकर नाइन फाइव तक है यानी तीन शरीय नबे से तीन शर्या पचानवे के दरमियान सी जी पी चल रही है मुसलसल तो जब भी अगर मैं उनसे लाजमी ये क्वेश्चन करता हूँ कि भाई आप इतनी सी जी पी है तो क्या करते हैं वो कहते हैं हम वीडियो लाजमी देखते हैं ले जो लेक्चर्स हैं उनको लाजमी सुनते हैं और फिर उसके बाद फिर हम एंड आउट्स उसके अंदर जो मौजूद अगर किसी की को पी, -पी हैं या नशा उन्होंने बनाई होती हैं यहाँ देखें ना तो ये हैंड आउट्स हैं साथ में ये पी, -पी भी पड़ी हुई हैं इस ये पी, -पी का मतलब होता है कि उन्होंने नोट्स बनाए हुए हैं और एक छोटे से पोर्शन में एक बड़ी चीज़ को सम अप किया होता है तो इसके अंदर जो भी अवेलेबल है आप अगर इसके ऊपर फोकस करते हैं तो एक तो यह है कि हमने पढ़ना होता है नॉलेज के लिए और और फिर उसके बाद हमारी ये भी कोशिश होती है कि हमारी सी अच्छी बने तो ये बेहतरीन नुस्खा है आप लोगों के लिए इसके ऊपर फोकस करें और आपको पता है कि सी जी पी अच्छी एक दफ़ा बन गई तो फिर आगे जो फ्यूचर में है कहीं आप जॉब के लिए जाते हैं कहीं आप आपसी जमा करवाते हैं तो फिर हमेशा आपको प्राउड फील होगा तो अभी से शॉर्ट कट के चक्करों में ना पड़ें कि आप बस एक नज़र देखा पुराने पास्ट पेपर उठा लिए उन पैटर्न्स को जरूर देखें ऐसे ऐसे स्टूडेंट्स भी हैं जिन्होंने कभी भी नहीं पूछा कि कोई पुराने पेपर हमें दे दें क्या पैटर्न होगा क्या चीज़नी होगी इसमें पेपर्स में किस तरह आएंगे जाहिर है अब तक आपने पीछे पेपर भी दिए हैं और सारा कुछ दिया है लेकिन अगर आप ये सोचते हैं कि देखी दिखाई चीज़ों के ऊपर ही चलना है तो फिर थोड़ा सा अपने आप को तो फ्री करें आज़ाद करें अपने आप को उस झंझट से उसी सिलसिले से कि आपको सारी चीज़ें एक पैटर्न सेट करके दिया जाए और फिर आप आगे बढ़ेंगे थोड़ा सा माइंड को आप आज़ाद करें अपने आप को और थोड़ा सा ज़्यादा सोचें कामयाब सूरण आप हमेशा उनको देखेंगे आस पास भी आप अगर नजर दोड़ाएँ तो वो हमेशा आपको किताबों में घुसे हुए मिलेंगे और किताबों से ही वो तैयारी करते हैं बजाय कि इधर उधर की चीज़ें उठाएं और उनको देखें कभी भी शॉर्टकट नहीं वो करते हमेशा अच्छे नंबर इसीलिए आ जाते हैं और दूसरी बात ये है कि जब आप मेहनत करते हैं तो अल्लाह ताला उसका रिज़ल्ट लाजमी देते हैं तो जो भी हमें मिल है इस दुनिया में या जैसे भी है मेहनत से तो वो उस चीज़ को एक तो हंसती है ना जो देख रही है और हमेशा वो हमारे पास होते हैं अल्लाह ताला वो भी देखते हैं कि हम किस तरह से मेहनत करते हैं क्या हम ऐसे वो खरगोश की तरह मेहनत कर रहे हैं या कछुए की तरह चलते हुए मुसलसल मेहनत कर रहे हैं तो उम्मीद है कि ये चीज़ें अब आप थोड़ा सा रिफ़्रेश करेंगे अपने माइंड को और चीज़ों को एक तो देख लेंगे और फिर तैयारी के हवाले से इन चीज़ों पर अमल करेंगे और साथ में जो मैंने शुरू में आपसे एक की थी इलेक्शन के हवाले से बात वोट्स के लिए लाजमी निकलें घर में भी जो मौजूद हैं आप में जितने वोट्स हैं और सबको कास्ट करें ताकि ये जो कौमी फरीज़ा है इसमें भी आपकी पार्टिसपेशन हो सके और चूँकि मैंने फिर आपको बता देता हूँ कि ये एक कौमी फरीज़ा है और इमानत है आपके पास तो इस अमानत को आपने ईमानदारी के साथ ज़रूर पहुँचाना है और वोट लाजमी करना है उसके बाद आपने तैयारी के ऊपर लग जाना है अपने एग्जाम्स की और एग्ज़ाम के ऊपर फोकस करके अच्छे तरीके से एग्ज़ाम्स करने हैं चले मिलते हैं इंशाल्लाह है अगली वीडियो में और जाते जाते अगर सब्सक्राइब नहीं किया हुआ और ऐसे ही देख लेते हैं तो यहाँ पे क्लिक कर दीजिए साथ में ही बेल एक बटन आएगा, आएगा आपके पास उसको भी क्लिक करके आल को क्लिक कर दें अगली वीडियो आपके मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर आ जाएगी अल्लाह हाफिज़